मिलता जुलता नोट किसी के घर या दुकान पे मिला तो चुरा के मेरे पास लिया ना, उसके बदले में तुझे प्यारा सा अमरूद दूंगी, ठीक है? जब पहले तो मेरे लिए ऐसा नोट लेके आ, फिर ये अमरूद खाना, जा। को मेरा मिट्ठू 500 का नोट चुरा लाया। आजा मेरे मिट्ठू, आजा मेरे पास।